बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस आप क्या कर रहे हो? अभी जो है बारिश हो रही है और इतनी तेज़ बारिश हो रही है, इतनी तेज़ बारिश हो रही है, मेरे से बोला नहीं जा रहा, इतनी तेज़। और हम लोग छतरी के नीचे ये अच्छी सी मम्मी है और अब है एक गोरा बच्चा, तो सामने ये बच्चा। यहाँ पे बहुत ठंड हो रही है, तो अभी जो है मैं क्या करते हैं, अभी जो हम लोग हैं अपनी मुर्गियों को दाना पानी दे देते हैं। दाना पानी दे देते हैं, हम लोगों ने दे दिया था, तो इन लोगों ने तो खैर खा लिया और चूज़ों ने भी खा लिया और इंसानों ने भी खा लिया। तो आपको मैं थोड़ी देर बाद फिर बताता हूँ। बहुत तेज़ होगी, इतनी तेज़ होगी बारिश यार, बहुत तेज़ होगी बारिश। तो मेरे से बोला नहीं जा रहा, इतनी तेज़ बारिश हो रही है। तो उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा। उम्मीद है आपको ज़्यादा व्लॉग भी पसंद आया होगा। अल्लाह हाफ़िज़। गाइस ये देखिए क्या कर रही है बच्ची, ये मेरी बहन है। सब भूल जाएगा, पूरी सब्ज़ी हमें भूल जाएगी। बाय बाय।